आज फिर से इस YouTube चैनल के माध्यम से हर बार की तरह अब की बार भी एक नया टॉपिक, कहीं आपको भी तो आने वाली डकार किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा तो नहीं कर रही, नज़रअंदाज न करें, को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। आप सभी का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। मैंने आपकी समझ में आने की दृष्टि से वह ज़्यादा फायदा मिल सके इसलिए इसे कई पार्ट्स में तैयार किया है, जिससे आपको डकार क्या है, शरीर में क्या क्रिया प्रतिक्रिया होती है जिसके फलस्वरूप डकार आती है, डकार के क्या प्रमुख कारण हैं, साथ ही में बार बार और ज़रूरत से ज़्यादा डकार आने पर यह किस मेडिकल कंडीशन की ओर इशारा करती है। अब डकार से राहत पाने के उपचार व कुछ होम रेमेडीज तथा बहुत कुछ अन्य इससे जुड़ी संबंधित जानकारियों को समझाने का अथक प्रयास किया है। अतः आपसे मेरा अनुरोध है कि आप प्लीज़ इस टॉपिक पर बनाई गई वीडियोस के सभी पार्ट्स को शुरू से लेकर अंत तक जरूर से देखें, सुने व समझें तथा जिस किसी को भी ऐसी प्रॉब्लम हो उन्हें अवश्य शेयर करना न भूलें, जिससे उनको भी अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इसके द्वारा मिल सके। क्योंकि हम प्रतिदिन देख रहे हैं कि आजकल परस्पर विरोधी खान पान और रहन सहन के तौर तरीकों के कारण पेट व पाचन क्रिया के रोग निरंतर बढ़ते ही जा रहे हैं। यह समस्या केवल विकासशील देशों की ही नहीं है, बल्कि विकसित देशों में भी पाई जाती है। कोई भी वर्ग हो, धर्म हो, व्यवसाय हो, आयु हो, योग्यता हो, इसके अतिरिक्त कोई भी जेंडर यानी स्त्री या पुरुष हो, कभी न कभी किसी न किसी पाचन क्रिया संबंधी रोगों के चंगुल में फंस ही जाते हैं। ऐसे ही रोगों में से एक रोग है डकार आना। यह डकार क्या है? मुंह के रास्ते से हवा को बाहर निकालने की प्रक्रिया को डकार कहते हैं। हालांकि यह एकदम नेचुरल प्रोसेस है, परंतु जब ज़्यादा और बार बार ऐसा होता रहे तो यह शरीर के लिए नुकसानदेह भी हो सकती है और यह किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा भी कर सकती है। भोजन करने के बाद डकार आने पर इसे पाचन से जोड़कर देखा जाता है। यह तृप्ति और संतुष्टि का प्रतीक माना जाता है। बहुत से व्यक्ति तो ऐसा मानते हैं कि भोजन करने के बाद यदि डकार आ गई तो इसका मतलब है कि खाना पच गया। यह उन व्यक्तियों को बहुत नेचुरल लगता है, जिसके बाद वे अपने आप को बहुत हल्का भी महसूस करते हैं। भोजन करने के पश्चात 2-4 डकार आने को सामान्य मानना चाहिए, परंतु हमने देखा होगा कि कई ऐसे व्यक्ति हैं जो लगातार डकार पर डकार लेकर हवा को मुंह के रास्ते से बाहर निकालते रहते हैं। कभी कभी तो यह हवा बाघ की गर्जना या विस्फोट की तरह बाहर निकलती है। इस निकलने वाली हवा में कभी कभी दुर्गंध भी आ सकती है और नहीं भी। यह उसके पाचन की प्रक्रिया पर निर्भर करती है, परंतु उन्हें बार बार इस प्रकार से डकार आने की वजह से शर्मिंदगी भी उठानी पड़ती है। डकारें आना वस्तुतः कोई रोग नहीं है, इससे कोई नुकसान भी नहीं होता, परंतु बार बार तथा जरूरत से ज्यादा और वह भी बिना किसी खास वजह से डकार आना हो जो शर्मिंदगी का कारण बन रहा हो, तो यह आपके लिए चिंताजनक हो सकता है। यह एक गंभीर बीमारी का संकेत भी हो सकता है, जिस पर हमें समय रहते ध्यान देना बहुत जरूरी है। हमने अक्सर देखा होगा कि जब माँ अपने शिशु को दुग्धपान कराती है तो बच्चा दूध के साथ हवा भी गटक जाता है। अगर बच्चे को ऐसे ही लिटा दिया जाए तो डकार के साथ दूध भी बाहर आ जाता है। इसलिए माँ अपने शिशु को दुग्धपान के पश्चात कंधे पर रखकर थपकी देकर डकार दिलाती है, ताकि हल्की हवा डकार के रूप में बाहर निकल जाए और दूध भारी होने से पेट में चला जाए, जिससे
उसे उल्टी ना हो। आधुनिक मेडिकल साइंस के वैज्ञानिकों द्वारा शोध व अनुसंधानों द्वारा यह ज्ञात हुआ है कि जब हम बहुत तेजी से जल्दी बातें करते हैं, जोर जोर से हंसते हैं या बिना चबाए भोजन करते हैं, तो ऐसे समय में हम साथ में ज्यादा मात्रा में शरीर में हवा को भी गटक जाते हैं जो अंदर चली जाती है। या ऐसे व्यक्ति जिनका हलक सूखा रहता है, वे थूक की कमी की वजह से हवा गटकते रहते हैं, परंतु यह हवा हमारे आमाशय में प्रवेश नहीं कर पाती है क्योंकि भोजन नली, जिसे ईसोफेगस कहते हैं, एवं आमाशय का ऊपरी भाग जो इस भोजन नली से जुड़ता है, जिसे कार्डियक ऑरिफिस कहते हैं, ये एक विशेष प्रकार की कमजोर इंस्पिक्टर मांसपेशियां, जिसे लोअर इसोफेजियल इंस्पिक्टर कहते हैं, की संकुचनशीलता से बंद रहता है। यह सिर्फ भोजन एवं पानी ग्रहण करते समय ही खुलता है। अब यह अतिरिक्त हवा हमारे छाती में मौजूद भोजन नली में एकत्र होकर उसे चौड़ा कर देती है। भोजन नली के चौड़े होने के तनाव की वजह से ही व्यक्ति को छाती में दबाव व खिंचाव महसूस होने लगता है। इसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति के दिमाग को यह गलत महसूस होने लग जाता है कि हवा पेट में भरी हुई है। वह जो हवा गटकता है उसी हवा को डकार के रूप में गुंजायमान करके बाहर निकालता है। कहने का तात्पर्य यह है कि व्यक्ति सम ही हवा निगलते हैं और फिर उसे असहज गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल लक्षण के रूप में आवाज के साथ डकार के रूप में बाहर निकालते हैं। यह दीर्घकालिक यानी क्रॉनिक तथा अल्पावधि यानी एक्यूट भी हो सकता है। इस गुंजायमान आवाज के साथ कभी कभी कुछ इस प्रकार के लक्षण भी देखे गए हैं, जिनमें कुछ ऐसा भी होता है। कैसा? जैसे बार बार चक्कर आना, पेट का फूला हुआ होना, उल्टी या जी मिचलाना, आंखों के सामने अंधेरा सा छा जाना, सीने में जकड़न महसूस होना, इसके अतिरिक्त पेट दर्द होना इत्यादि लक्षण भी साथ में हो सकते हैं। आगे की चर्चा अब हम इसी के पार्ट 2 में करेंगे। तब तक आप इसी तरह से हमारे साथ ही बने रहिएगा, कहीं पर न जाइएगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।